कालू, हमारे जंगल में इस बार काफ़ी गर्मी पड़ रही है, जिस वजह से हमें कहीं से भी भोजन नहीं मिला और अब तो मेरी भूख बढ़ती ही जा रही है। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। हाँ काली, तुम सही कह रही हो। भूख तो मुझे भी लगी है। मुझे भी समझ नहीं आ रहा कि हम क्या करें। काली और काली का पति कालू दोनों बैठकर ये सोच ही रहे होते हैं कि भोजन का क्या किया जाए, कहाँ से भोजन लाया जाए। तभी वहाँ एक जादुई पक्षी प्रकट होता है और काली और कालू से बोलता है, पक्षियों, मैं एक जादुई पक्षी हूँ। मैं यहाँ पर सच्चे और भले पक्षियों की मदद करने आया हूँ। तुम दोनों अभी जो बैठकर बातें कर रहे थे, वो मैंने सारी बातें सुन ली हैं और मुझे पता लगा कि तुम दोनों भूखे हो। तो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि पूर्व के जंगल की ओर एक नदी है। तुम दोनों वहाँ जाओ और नदी में एक पत्ता डालो और नदी से जो भी तुम्हें मांगना है वो बोलो। तुम जो बोलोगे वो तुम्हारे सामने आ जाएगा। कालू और काली दोनों को ऐसा बोलने के बाद जादुई पक्षी वहां से गायब हो जाता है। कालू और काली दोनों भी उस नदी की ओर जाने के लिए निकलते हैं। कालू और काली नदी पर पहुंच जाते हैं और एक पत्ता नदी में डालते हैं। काली नदी से बोलती है, नदी नदी, मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है। मुझे एक मीठा सा लड्डू खाने को दे दो। तभी नदी में से लड्डू निकलते हैं। काली लड्डू देखकर खुश हो जाती है और फिर कालू नदी से बोलता है, नदी नदी, मुझे भी भूख लगी है। मुझे भी खाने के लिए मोमोज दे दो। तभी नदी से मोमोज निकलते हैं। कालू और काली दोनों अपने लड्डू और मोमोज लेकर वहां से चले जाते हैं। जंगल में पहुंचने के बाद कालू और काली दोनों अपने लड्डू और मोमोज खा रहे होते हैं। तभी टोनी चिड़िया और मोना मोरनी और हित्तू कबूतर वहां आते हैं और कालू और काली से पूछते हैं, काली, जंगल में तो कहीं भी भोजन नहीं है। इतनी गर्मी जो है, फिर तुम दोनों को भोजन कहाँ से मिला? चिड़िया, ये भोजन हमें हमारी मेहनत से मिला है। हम दूसरे जंगल गए थे, हमें वहां पर भोजन मिला बड़ी मुश्किलों से। अच्छा ठीक है काली, हमें भी थोड़ा कुछ खाने को दे दो, हमें भी भूख लगी है। तुम लोग चुप ही रहो, मैं किसी को भी कुछ भी खाने के लिए अपने भोजन में से
नहीं देने वाली हूँ। काली और कालू अकेले भोजन खाने की सोच ही रहे होते हैं, तभी वहाँ वो जादुई पक्षी वापस से आता है और कालू और काली को बोलता है, मैंने तुम्हें पहले ही बोला था, उस नदी से मिला हुआ भोजन केवल सच्चा, ईमानदार और दूसरों की मदद करने वाला पक्षी ही खा सकता है। और तुम दोनों ने इन पक्षियों की मदद नहीं की, सारा भोजन अकेले ही खाने की सोचा, इसलिए ये सारा भोजन मैं तुमसे वापस लेता हूँ। वो जादुई पक्षी कालू और काली से सारा भोजन वापस ले लेता है और वो सारा भोजन मोना मोरनी, टोनी चिड़िया और हित्तू कबूतर को दे देता है। तो प्यारे दोस्तों, हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, ना कि केवल अपने बारे में ही सोचना चाहिए।